दोस्तों आप लोगों ने बस वाली वीडियो तो बहुत सारी देखी होगी। हॉरर वीडियोस इतनी खतरनाक आई हैं कि जिसके अंदर एक लड़की ऐसे बैठ जाती है जिसका सर ही नहीं होता, और एक लड़की ऐसी होती है जो बोलती रहती है और एकदम चीखना स्टार्ट कर देती है, पोजेस्ट हो जाती है। लेकिन आज मैं आपको महाराष्ट्र की ऐसी बस के बारे में बताने जा रहा हूँ जो बिना ड्राइवर के चलती है। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो को रिकॉर्ड किया था वहीं की पब्लिक ने, और इतना खतरनाक तरीके से ये वीडियो वायरल हुई थी ना कि वहाँ के लोग हिल गए थे कि ये बस चल कैसे रही है। कहा जाता है कि 2 दिन पहले ही जो उस बस को चला रहा था उसकी रहस्यमय मौत हो जाती है, और वो ड्राइवर अपनी बस को छोड़ता नहीं है, वो चला रहा होता है बिना पब्लिक को दिखे हुए। 12:12 पे अगर आप लोग इस वीडियो को पूरा देख रहे हो और छत पे जाकर आपने इस वीडियो को पूरा देख लिया और कमेंट आपने कर दिया कि हमने तो भाई पूरी वीडियो देख ली है, आपका भाई मोहित आपको पूरे 1100 रुपये का पेटीएम देगा। तो जाओ जल्दी देखो।